एक दिन मैं अपनी ही धुन में खोया था, सपनों के रथ पे सोया था। सपने में चढ़ते चढ़ते मैं हिमालय की सबसे ऊंची चोटी पे पहुंच गया। सोचा अच्छा हुआ जो पृथ्वी के दुख दर्द चिंता भाग दौड़ से बच गया। अंबर की आभा को देखकर मन पुलकित हो बैठा। मैंने बिन पलक झपकाए घंटों तक आते जाते बादलों को देखा। शायद ये बादल बारिश का संदेशा लाते होंगे, अपनी प्रेमिका के केश भिंगाने यहाँ से वहाँ भागते होंगे। सपनों की सुंदर दुनिया देखकर पांव जमी पे ना टिका पाया। अपने जादुई पंखों को फैलाकर मन को बहुत सुकून आया। मेरे आने की खुशी में तारे दीपक सा टिमटिमाने लगे। मेरे हाथों में हाथ डालकर सैर अंतरिक्ष की कराने लगे। कोई ग्रह लगता चाचा पृथ्वी का, तो कोई फूफा मामा लगता। कोई दिखता चटक सुनहरा, तो कोई गहरा नीला दिखता। किसी के गुण थे पृथ्वी से सम, वो जरूर बहन चचेरी होगी। रहते होंगे कभी एक संग, फिर किसी कारण से अलग हुई होगी। कोई ग्रह था बेहद गर्म, वो हरदम क्रोधित रहता। अपनी इंद्रियों पे ना था उसका बस, हरदम लावा बहता। कोई ग्रह था इतना शीतल, बर्फ के टीलों जैसा। रहता थोड़ी देर वहां और तो ओलों से कैसे बचता। दिखा कहीं मुझे हीरे मोती सोने चांदियों का खजाना, पर मुश्किल था वहां से एक भी पत्थर उठा कर लाना। कुछ दिन तो हुई बहुत खातिर चंदा मामा के घर पर फिर याद आने लगी अपनी पृथ्वी, जहां था मेरा अपना छोटा सा घर। बहुत रुलाया मैंने माँ पृथ्वी को, प्रदूषण और दूषित विचारों से खाली कर दिए सभी संसाधन, तेज और नुकीले औजारों से। पूजा जिसको द्वापर त्रेता में, अब क्यों उसको नकारा है। अवशोषित कर हमारे सब अवगुण, माँ ने हर हाल में हमें स्वीकारा है। मैंने देखा विकराल रूप माँ का, शायद बांध सब्र का टूटा होगा। गर न रोका इस काली को, तो सभी इसके कदमों से दब जाएंगे। इस सुंदर धरती के मुख को फिर कभी देख ना पाएंगे। इस भयानक स्वप्न ने मेरी सच्ची आंखें खोल दी। गर ना सुधरे हम अभी भी, तो आगामी पीढ़ी की हालत बद से बदतर होगी।